रेलवे ने एक प्रश्न पूछा है कि भुवन के वेतन में पहले 16% की कमी की गई और बाद में 25% की वृद्धि की गई, तो उसके वेतन में हुआ शुद्ध प्रतिशत परिवर्तन ज्ञात करिए। 16% का मतलब होता है 4/25। अब यहाँ पर 4/25 की कमी की गई, यानी कि 25 की कोई वस्तु है तो उस पर 4 की कमी की गई, तो वो वस्तु 21 हो गई होगी। अगली कंडीशन में कहा गया कि बाद में 25% की वृद्धि की गई, तो 25% का मतलब 1/4, यानी कोई वस्तु अगर 4 की रही होगी तो 1 बढ़ जाएगी तो हो जाएगी 5। तो इस हिसाब से ओवरऑल बताना है शुद्ध परिवर्तन कितना होता है। आप देख लीजिए इसको, 25 को 100 गुणा कर लीजिए और ये 21 बचे 105। तो आप क्या देख रहे हैं, 100 रुपए से 105, यानी कि 5 की वृद्धि हुई किस पर, 100 पर। तो कोई चीज 100 पर ही तो प्रतिशत होता है, उसको प्रतिशत बदलने की जरूरत ही नहीं है, सीधे सीधे 5% दिख रहा है और ये देखिए बढ़ रहा है, तो यहाँ पर 5% की वृद्धि हो जाएगी, जो कि विकल्प सी में दिया गया है। अगर आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।